जी अस्सलाम वालेकुम फार्मर्स। 27 जुलाई 2026 माशाल्लाह से 42 दिन का चूज़ा हो चुका है। जिस तरह के ये आप देख सकते हैं कि पूरा यहाँ पर मैंने डाला है आज, ये नया पूरा डाला है, ताज़ा डाला है। तो इसकी वजह मैं आपसे शेयर करूं। असल में सोन भादों के दिन चल रहे हैं, नमी बहुत ज़्यादा हुई है। तो जब नमी ज़्यादा हुई होती है तो फिर पूरा डालना पड़ता है नीचे, ताकि जो लीटर है इसका वो खुश्क ड्राई लीटर है। और नमी क्योंकि वैसे आम दिनों के अंदर नमी होती है, जो पोल्ट्री के लिए बेहतरीन नमी है वो तकरीबन 55-60, बहुत ज़्यादा 65 थी, उससे ज़्यादा ना जाए। लेकिन आजकल तकरीबन 75, 77, 80 ये नमी चल रही है। और फिर ये होता है अगर इसकी नमी खुश रखें तो फिर कोक्सी का अटैक कम से कम चांस होंगे। और जिस एज के अंदर बर्ड है हमारा, तो इसके अंदर कोक्सी के अटैक के चांस भी ज़्यादा होते हैं। तो इस करके हम ना बूरा वगैरह ऐड करते रहते हैं। बकाया ऑर्गेनिक एसिड, हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि ऑर्गेनिक एसिड का रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे। तो बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट आ रहा है। बीट की ड्रॉपिंग जो है वो कहने बहुत अच्छी आ रही है ड्रॉपिंग। और इस वीडियो के इंशाल्लाह लास्ट में मैं आपको अपना जो नया चूज़ा है वो भी दिखाऊंगा। आज हमने इसकी एवरेज वज़न निकाला था, 5 7 चूज़े पकड़े थे, उनका कंडे पे वज़न किया था। तो तकरीबन एवरेज वज़न जो है वो तकरीबन इसका 400 ग्राम एवरेज आया, 402-3 ग्राम। तो वैसे बेहतरीन एवरेज आई है। फीड भी मुनासिब लगी है, कोई बहुत ज़्यादा फीड भी नहीं लगी है, और एवरेज भी बड़ी अच्छी आ गई हमारी। बकाया चलाएँ मैं आपको इंशाल्लाह अगला चूज़ा दिखाता हूँ जो नया चूज़ा आया। इस चीज़ का हमेशा ख्याल रखें, जब भी अपने जो नया चूज़ा उसमें जाएँ तो जूती वैसे बदल के जाएँ। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि कौन सा हमारे शहर में वायरस का अटैक है दूसरे चूज़े के अंदर, लेकिन हम कहते हैं एहतियात का रहनी चाहिए, एहतियात इलाज से बेहतर है। जी माशाल्लाह से जिस तरह कि हम अपने नए चूज़े में पहुंच चुके हैं, तो कुछ मैं बातें शेयर करूँ आपके साथ। ये चूज़ा कल पानी नहीं सही तरह पी रहा था, खुराक कम खा रहा था। तो वो मैंने नोट किया कि क्या वजह हो सकती है। टम्परेचर भी बिल्कुल ठीक आ रहा है, 34, 35, 33 इतना टम्परेचर आ रहा है। तो लाइट भी ठीक है, बिल्कुल हर तरफ बराबर इक्वल लाइट है, फीड भी इक्वल है, पानी भी इक्वल है। तो क्या वजह क्या हो सकती है? तो मुझे जहाँ तक लगा था वो ये वजह मुझे समझ आ रही थी कि जगह की जो मसलन करें कि स्पेस, चूज़े को भागने दौड़ने में जगह कम मिल रही है। तो मैंने फिर एक वो शीट ऐड की है, नई शीट लगाई है एक, और जगह को खोला है, यहाँ से भी खोला है, उस तरफ से भी खोला है। तो खोलने से ये स्पेस हुई है, जगह, चूज़ा भागेगा दौड़ेगा तो कुछ भूख लगेगी, खुलेगा अंदर से, फिर खाएगा पिएगा। आज का जो हमने कोर्स शुरू किया है उसके अंदर इसको दिया है वाइटासोल मल्टीविटामिन है, और एंटीबायोटिक है एंड्रोफ्लैक्सिन। अब वो एंड्रोफ्लैक्सिन और वाइटासोल ये 3 दिन आगे चलेगा, आज का दिन, कल का दिन और परसों का दिन। फिर इंशाल्लाह फ्लैशिंग वगैरह करेंगे और आगे फिर वैक्सीनेशन के अमल की तरफ चलेंगे। अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह आने वाली वीडियो के अंदर मिलेंगे।